देखिए दुर्राटे काट रही है ओम। पेट में ज्यादा दिक्कत। अरे भैया क्या निकालना? अरे मतलब ये किस पात्र है? अरे यार भैया ये देख लो। दूर क्या 10 किलोमीटर जाके पा दूंगा मैं तो। ऐसा थोड़ी ना होता दूर नहीं पाता, दिमाग खराब हो मैं नहीं पाता। मैडम देखो मैडम बड़ी भाई तेरे शरीर के साथ भैया तुम मोटा है, ये बम के गोले छोड़ रहा था, मैं तुमसे बता रहा हूँ आप यहाँ टेंशन। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल अयान प्रैंक ट्यूब में। मैं आपका अयान शर्मा नई वीडियो के साथ आ चुका हूँ। तो आज वाली वीडियो मतलब इतनी मजेदार होने वाली है, पर्सनली हमें इतनी अच्छी लगी। अच्छी क्या मतलब बहुत ज्यादा मजेदार है। आप देखोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा। बस करना कुछ नहीं, आपको एंड तक देखना वीडियो को। और उसके पहले आप फॉलो कर लो इंस्टाग्राम पे। यार यहाँ पे फॉलोअर्स नहीं बढ़ रहे, दिक्कत हो रही है बहुत सारी। तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। और अभी चलेगा वीडियो को, मिलता है वीडियो के एंड में। गुरु से कुछ यार गया कांधे चिकनी कमर तेरा मेरा दिल फिसल गया। स्ट्रॉन्ग है जादू तेरा मुझसे चल गया। मैडम ये चाव में कितने की आती है? हाँ चाव में मिल जाएगी, यहाँ पे मिलती है कि किसी भी थैले पे ऑब्वियसली। कितने की मिलती है? मतलब ये पैसे वैसे 30-40 रुपए समथिंग। 30-40 रुपए की मिल जाती है। मैडम मेरे पास पैसे भी नहीं है, मैं किधर जाऊँ? देखिए दुर्राटे काट रही है ओम। मैडम थोड़ा सा पेट खराब है मैडम। अरे यार भैया पागल हो गया यार तुम। क्या है यार माहौल बिगाड़ दिया पूरा। शर्म नहीं आती आपको? एक लड़की बैठी है और आप पाद रहे हो यार। जो क्या यहाँ पे पाद रहे हो, पूरा माहौल खराब कर दिया यार। निकलती रहती है। अरे यार प्राकृतिक चीज है यार, पूरा वायु प्रदूषण कर दिया यार। देखिए दुर्राटे काट रही है ओम। हाँ ठीक है, देखता हूँ मैं बताता हूँ फिर। बड़े हैवी ड्राइवर निकले तुम तो। हाँ ठीक है। पेट में ज्यादा दिक्कत नहीं है। एक पावर यार। मैडम चल तो कुछ नहीं रहा, ये पादरा आपको दिख रहा नहीं है? मैं तो एक बार पादा, आपको पता है। अरे तो तेरे को क्या प्रॉब्लम हो रही है? अरे प्रॉब्लम नहीं होगी कि यार वायु प्रदूषण हो रहा है। मैं मंजन कर रहा हूँ, सुबह सुबह नहाने जाऊंगा यार मैं। ये जो थूक रहा है तो वो नहीं हो रहा क्या? जो थूकना तो मंजन नहीं करे, इसका मतलब है ना। मैं निकालू नहीं फिर है? इसको भरा है भैया निकालो, मैडम निकालो, बंद गटर में जाके निकालो। सही नहीं है क्या मैडम? तो ये स्पेशल प्लेस बना रखा है क्या? अरे स्पेशल प्लेस की बात नहीं है। बात सुनो यार, ये निकालना तो गलत बात है क्या? अरे भैया क्या निकालना? अरे मतलब ये किस पात्र है? अरे यार भैया ये देख लो। कोरोना कोई खाना खा रहा है, आप सामने पार्टी कर रहे हो। नहीं तो फाट तो मैडम ये तो प्राकृतिक चीज है ना, तो क्या कर? अच्छा ये बात है। पता मैडम मैं नहीं पाता, ये पाता था। अभी की बात तो मैं पहली बार में पाल लिया था, अब की बार ये पाते हैं भैया। भाई मैं 2 ही बार पाता हूँ अभी। अरे मैं मैडम झूठ बोल रहे, देखो। नहीं मैडम, ये दूर क्या 10 किलोमीटर जाके पा दूंगा मैं तो। ऐसा थोड़ी ना होता, दूर क्या 10 किलोमीटर जाके पा दूंगा। नहीं मैडम आपके मुंह पे क्या पता, मैं तो इतना अपनी, ये तो प्रकृति की चीज है। देखिए दुर्राटे काट रही है ओम। भाई साहब क्या खा लिए यार? आलू पराठे खा लिए भाई कल। मैडम इनके जुलाब हो गया यार। क्या बात मतलब ये डिश पाद रहा है यहाँ पे। अब आप बताओ, ये पूरा वायु प्रदूषण होता है। लोग यहाँ पे घूमने आते हैं पार्कों में, यार इसका पास घूमने आएंगे यार भैया। अरे तो ये तो
निकल जाएगी इतनी बड़ी। भाई मैं उसको क्या बोलूं, मैं खुद ही बहुत बड़ा पता करूं यार। अरे भैया मेरे को पता है, मेरे को भी आज हुई है, मैं भी 2 ही बार पाता था अभी इधर, मैं भी 2 ही बार। 2 पकड़ी ज्यादा हो गई यार। अरे भैया मैं भी क्या, कोई नहीं पकड़ी जाता है, वो ज्यादा हुई थी तो पकड़ी भाई तेरे शरीर के हिसाब से। भैया तो मोटा है, ये बम के गोले छोड़ रहा था, मैं तुमसे बता रहा हूँ आप यहाँ अरे इसको तो बख्श यार, हालत खराब हो गई, तबीयत खराब हो गई। अरे भैया मैं क्या बताऊँ, ये तो लड़की है ना, ये लड़की है ना, बाहरी रह गई, नहीं तो ये उड़ जाती यहाँ पे। फिर वो उधर पाद रहा था ना तो एकदम से उड़ जाती। कोई सेंस है इस बात? अभी चलो मैडम एक गाड़ी में से भी आ जा रही है तो भाई बंद थोड़ी ना कर सकते हैं आप ही बात ठीक अरे तो मैं क्या हर किसी के सामने जाकर पाठ करूंगी? सामने हमें शर्म नहीं आती, पा देंगे तो पा देंगे। देखो ये तो भगवान ने ये चीज रखी है, पा देने का रखा है सिस्टम, तो क्या तो भैया शर्म नहीं आती यार, पादो अपन घर पे जाके पादो, गटर नहीं बनाएंगे तुम्हारे मैं तो यहीं पे पा दूंगा। गटर पा देने के लिए नहीं है भाई। तो भैया आप भी पाद रहे हो यार, मेरे को ये लड़ाई मत करो, पादा खुदी करनी अपने घर करो। नहीं मैडम आप अरे मैडम मेरी बात सुनो, बात पाद की नहीं मेरी अरे बात। मैडम बात पाद की है ही नहीं, बात कुछ और है। दूसरी मैं तो एक बार ही पाता, दूसरी बार ये पाता था। मैं नहीं पाता, दिमाग खराब हो गया, मैं नहीं पाता मैडम देखो मैडम, मैं पाता ही नहीं, मेरा नाम लग रहा फालतू में। मैं कब पाद दिया? मैं तो 2 बार पाता था, आपके सामने पाता है मैडम। हेलो मैडम, वो तो मैडम गलती से ये देखो मैडम, ये देखो मैडम एक बार फिर से आया मेरे को। अब जानबूझ के करना जरूरी है। तो मैडम मैं बात की नहीं, इधर देखो मेरी बात नहीं, मेरे सुनो। बात लड़का फादर है तो इसमें इसका ही नुकसान है, आपको कोई टेंशन नहीं, आपका ग्लो खराब नहीं होगा चेहरे का। यार तो भाई वो पेट खराब हो जाता है, क्या करें यार। अरे पेट खराब हो जाता है, क्यों खाता है इतना? चलो मोटा हो रहा है इतना यार यार। भूख का भी तो इलाज करना पड़ता है। ये पादेगा तक पतला हो गए। अरे यार तो क्या करेंगे? लड़ाई मत करो, अपने घर करो जो करना है, ठीक है? घर पे क्या करें मैडम एक बात बताओ, ये प्राकृतिक चीज है, ये तो कहीं पे भी निकल दूर जाओ, जाता। दूर क्या 20-30 किलोमीटर जाके पादू क्या मैडम? देखो ये पानी में मैडम ये तो क्या है इनका, क्या इनके तो ब्याह ही हो गया होगा, ये तो क्या है फेरों के अंदर भी पाद दिए। कब पादा है? तेरे को बड़ा पता है? नहीं कब पादा मैं? कब पादा? मैडम की फालतू फेरों के अंदर पाद दिए फेरों के अंदर। जिसने भी खादा हो पर क्यों आप क्यों खाते हो यार? तेरे को ज्यादा समझता है, तेरे को ज्यादा पता है। मेरे को में क्या मैडम इसको ये आपके साथ नहीं जो पाते नहीं क्या, ये पदक्कड़ दोस्त मत बनाया करो आप ऐसे। ओ हेलो, मेरा को मैडम तो हंस रही है। मैं भी ऐसा भी करता हूँ, सिर्फ पाते मार तो निकल जाता है। अरे सुनो मैडम मेरी बात हम मजाक कर रहे थे, हमारा कैमरा लगा है वहाँ पे और हम फनी वीडियो कर रहे थे। कोई फाट हम कर रहे कुछ नहीं, सब हम साउंड वगैरह लगा, बाकी हम कुछ नहीं पाते। इतना भयंकर कोई पाता है मैडम यार? ठीक है गैस बनती है, गैस सबके भाई 1-2 बार निकलने के बाद ठीक हो जाता सब। इतना कौन पाता है? मतलब ये तो भर के पात रहे वो खाता ही इतना है और हम मजाक कर रहे थे। ठीक है इन्होंने कोऑपरेट भी अच्छा किया, मतलब हंसे भी नहीं। हाँ मतलब अब ये चीज भी आप बोल क्यों नहीं रहे? मतलब यार आपका निकलने से आवाज कहाँ से? तो मुझे हंसी तो आई। हाँ तो कोई बात नहीं, चलो कोई दिक्कत नहीं। ये वीडियो यूज कर सकते हैं यूट्यूब के लिए। हमारा चैनल यूट्यूब पे हम ऐसे वीडियो शूट करते हैं ऐसे रैंडम लोगों के साथ। विजिट कर लेने के बाद आप चैनल दे कितनी प्यारी है यार ये। एक बार हाय कर दो, उधर हाय कर दो एक बार। से हाय। Authentic, original and better than our right. ये आपको भी आज हुई क्या मतलब? आज मेरे को भी आज हुई मैडम। एक्सक्यूज मी मैडम, ये देखो मैडम उनको टेस्ट दिया मैडम। हम मजाक कर रहे थे, देखो वो हमारा कैमरा लग रहा था, वो ठेले के पीछे देखो वो लड़का खड़ा नहीं पार्ट वार्डम ये कर रहे थे हम साउंड। हाँ जी भाई लोग, तो वीडियो कैसी लगी? आई होप आप वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई क्या करना है? लाइक कमेंट शेयर, कमेंट जरूर करके जाना, बेस्ट पार्ट। ठीक है, और आपको जैसे बोला था कि फॉलो करो इंस्टाग्राम पे, रील्स डाल रहे हैं, ये भी डाल रहे हैं, मैं भी डाल रहा हूँ। ठीक है, ये नहीं डाल रहे, मैं डाल रहा हूँ। पहले मैं डालूंगा, ये नहीं डाल रहे, मैं डाल रहा हूँ। ठीक है, बाकी अभी मिलते हैं आपको, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वो रील्स का समझ लेना। ठीक है, आ रहा हूँ।